एक दिन भारतीय तोता और पाकिस्तानी कबूतर आमने सामने आ गए। दोनों अपने अपने देश की वर्दी पहने थे, माइनस तोता तिरंगे बैच के साथ और कबूतर हरे झंडे के साथ। हवा में तनाव था, लेकिन जब अचानक एक विस्फोट हुआ तो पाकिस्तानी कबूतर घायल हो गया। भारतीय तोते ने दुश्मन नहीं, इंसानियत देखी। उसने अपनी जान जोखिम में डालकर कबूतर को उठाया और सीमा पार सुरक्षित जगह पहुंचाया। तोते ने उसको पानी पिलाया। आगे जाने से पहले दोस्तों, अगर अपने प्यारे देश भारत से सच्चा प्यार करते हो तो एक लाइक सब्सक्राइब करके जाना। तोता बोला, अब भारत के बॉर्डर पर कभी नजर न आना।